السلام علیکم، میں محمد حنیف خان، ہیرا گولڈ کا ایک انویسٹر، جو جتنے بھی انویسٹر ہے ایک نان کمپلینر، اور جو درد 172,000 میں سے 99.9% کے دکھ کے ساتھ میں بھی اس دکھ میں اور تکلیف سے گزر رہا ہوں۔ آڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے، آج 17 مہینے سے جو ڈرامے چل رہے ہیں، بس دور بیٹھ کے انالیسس، آبزرویشن، آڈیو وار، ویڈیو وار، دل بدلنا، یہ سب بیٹھ کے ہم دیکھ رہے ہیں۔ اور میں اس پلیٹ فارم سے بات کر رہا ہوں جہاں میں کچھ لوگوں کے نام لینا میرے زبان سے ان کو ٹی آر پی ملنے کے برابر ہے۔ اس لیے کچھ ایسے شخص ہیں ان کا میں نام کبھی بھی لیتا نہیں ہوں، کیونکہ میرا دل، میرا دماغ، میرا ضمیر ساتھ نہیں دیتا کہ ان کا نام تک بھی لوں، الٹی آتی ہے۔ تو آج انہی کچھ لوگوں کے لیے ویڈیو بنا رہا ہوں، آڈیو بنا رہا ہوں۔ حیدرآباد کے آفیہ پلازا سن، یہ تو 17 مہینے سے روز روز رات کو آ کے یہ جو تو الٹی کرتا ہے، تیرے کو کیا نہیں لگتا کہ یہ 172,000 جو بیٹھے ہیں ان کو سمجھ میں نہیں آتا تو کیا کر رہا ہے بول کے؟ ہاں رے، ہاں کیا سمجھ گیا تو اپنے آپ کو؟ تیرے باتوں میں جو تو بات کرتا ہے آواز نکال کے، میرا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا۔ ابے تو ہے کیا بے؟ ہاں میرا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا، اندر سے آواز نکال کے بات کرتا ہے۔ تو اللہ سے بڑا ہو گیا، خدا سے بڑا ہو گیا؟ ابے تو ہمارے 5 منٹ کے رینج میں نہیں ہے، تو حیدرآباد کے اندر 5 منٹ کے رینج میں نہیں ہے تو۔ اور پتہ لگا لے، تو سب کا پتہ لگاتا ہے نا، میرا بھی پتہ لگا لے۔ اور دوسری بات، سب کو دلال بولتا ہے، سب کو دلال بولتا ہے۔ تیرے حق میں بات کریں گے تو وہ اچھے ہو جاتے ہیں، ان کا تو نام لے کے ان کی ٹی آر پی بڑھا دیتا ہے، ٹی آر پی بڑھا دیتا ہے، سمجھا؟ ہاں پونا گیا، پونا میں جا کے ادھر کا پونا والوں کا گو کھا کے آیا، پونا والوں کا گو کھا کے آ کے ان کی تعریف کرنے لگا، جب وہ حق پہ بات کرنے لگے تو ان کے خلاف بولنے لگا۔ ہاں لمرا ٹائمز والے جب بات کر رہے ہیں تو جب تیرا کچھ بات کریں گے تو تجھے وہ حق کی بات کرتے ہیں تو تجھے لگتا ہے میٹھا حلوہ لگتا ہے، اب وہ حق کی نوہرا حق کی بات کرتے ہیں تو وہ اس کا تیرے کو کڑوا لگتا ہے۔ ہاں نمان قریشی تیرے کو دلال لگتا ہے۔ ارے بھڑوے، تیرے کو کیا معلوم ہے رے ہو؟ ہاں نوہرا شیخ، پہلا بات تو جب وہ جیل کے اندر گیا ملنے، نوہرا شیخ کو نعمان قریشی کون ہے وہ معلوم نہیں ہے، اور تو بول رہا ہے وہ اس کا دلال ہے اور وہ دبئی جا کے شاپنگ کر کے آیا، دیکھ کے آیا۔ میں بولتا ہوں تیرے کو بھڑوے سن، اگر تیرے پاس ایک بھی پروف ہے، جتنے بھی تو نام لیتا ہے، جتنے بھی تو نام لیتا ہے، سب لوگوں کے نام لیتا ہے، ان کے خلاف ایک بھی پروف ہے تیرے پاس کہ یہ دلال ہے، اس نے کمیشن لیا ہے، اس نے چیک لیا ہے، مہینہ مہینہ آتا ہے، تیرے پاس ایک بھی پروف ہے تو تیرے ویڈیو میں ڈال، تو اپنے باپ کا اولاد ہے، تو اپنے باپ کا اولاد ہے تو ڈال۔ 50,000 کے تیرے باپ کے گھر سے آیا ہے 50,000 کا اسکیم ہوا بول کے، تیرے پاس کوئی ہے پروف؟ بتا 50,000 کا اسکیم کا پروف؟ پورا پولیس کتنے کسٹڈی ہو گئے سالا، کوئی ایک کسٹڈی والا کوئی ایک یہ نہیں بولا 50,000 کا پر اسکیم ہے بول کے۔ ہاں اور تو تیرے باپ کے گھر سے لے کے آیا 50,000 کا اسکیم؟ ہاں یہ میرے بھائیوں، میں آج اتنا میرا دماغ خراب ہے، میں کبھی بھی میں نہیں اپنے آواز کو یہ کرتا ہوں، میں اپنے غصے کو دبا کے رکھا ہوں۔ میرا ابھی غصہ آپے سے باہر آ گیا، اور میرے کو کوئی فون نہیں کرنا کہ بھائی تو نے کیوں آڑا دھیڑا بات کیا اور کیوں اس کے خلاف بات کیا، معاہدہ ہو گیا، یہ ہو گیا، میرے پاس کوئی فون کر کے بات نہیں کرتا، کیونکہ مجھے لوگ جانتے ہیں، سب لوگ
मैं सबको बोलता हूँ, मेरा आज मेरा दिल बहुत खराब हो गया है, मेरा तकलीफ है, मेरा पैसा अटका हुआ है, मैं एक आम इन्वेस्टर हूँ, और तू भड़वे आफे वाले अबे हवले, तेरे पास अगर प्रूफ है तो तू बता, ये सब सब दलाल है, इनको पैसा मिलता है, ये मिलता है। और मेरे मेरे जो भाई लोग जो फंसे हुए हैं, जो नॉन कंप्लेनर्स हैं, मैं उनसे बोलता हूं कि इसके वीडियो को देखो मत यार, बेकार का वीडियो देख के पैनिक हो रहे हैं, वो ग्रुपों में ये हो गया वो हो गया, जस्ट फॉलो सुप्रीम कोर्ट, व्हाट इज हैपनिंग इन द सुप्रीम कोर्ट। हाँ, और आफिया प्लाजा वाले, तेरे को शर्म नहीं आती है, 17 महीने से वो बुरखा, वो कोई वो मदनी, वो ये वो फलाना फलाना ढुमका, ये बस इसके सिवा दूसरा कुछ बात करता है, कोई सब्जेक्ट है तेरे पास? हाँ, उसके लिविंग रिलेशन, अरे तेरे बाप का क्या जाता है भोसड़ी के? हाँ, उसका लिविंग रिलेशन इससे उससे, हम इन्वेस्टर को उससे कुछ मतलब नहीं है। हमको ये पता है कि अगर हमको फुल भरोसा है, 1000% भरोसा है नौहरा के ऊपर कि वो बाहर आएगी, पैसा देगी। अब तेरे बोलने से और तेरे सिखाने से हमको समझने की जरूरत नहीं है। अगर वो बाहर आके, अरे पहली बात, वो बाहर आके पैसा नहीं देने का चांस ही नहीं है, वो क्यों बताएगी उसका पैसा कहां पे है बोल के? तो तुम लोग साले AIMIM वाले ये जानना चाहते हैं कि उसने और कहां कहां रखा है, उधर भी डालो, उधर भी हाथ डालो, तुमको वही लगा है पेट में दर्द। हाँ, तेरे को जरा भी शर्म नहीं आती है भोसड़ी के साला? हाँ, उसके फैमिली केस के ऊपर ये करता है, सलमान मिर्जा के ऊपर बोलता है, सलमान मिर्जा तेरे घर में आके तेरे घर वालों को लेके भाग गया था, वो उसको दलाल बोलता है, तेरे पास उसका ये है क्या? हाँ, इनायत के ऊपर बात करता है, हाँ आईफोन के ऊपर बात करता है, तेरे पास लोगों का तेरे पास प्रूफ है क्या हरामी साला? हाँ, रोज का रोज एक न एक, एक न एक, न एक। बिचारे वो साले हैदराबाद में हमारे कुछ भाई लोग हैं जो कंप्लेन करके बैठे हैं सीनियर सिटीजनशिप, उनके वो जब आते हैं वीडियो में तेरे, उनके चेहरे पर नूर ही नहीं है, ना रौनक नहीं है, तेरे खौफ के डर से उन लोग बात करते हैं। मैंने खुद अपने हाथ से तेरे हैदराबाद के हाईकोर्ट में आके बैठ के देखा है, तेरा वो मोटा जैसा वो दाढ़ी वाला है ना, वो तेरे खिलाफ बात कर रहा था मेरे सामने। क्या करेंगे हम, फंस गए बोलते हैं, तू बात करता है, तेरे सामने कुछ और बात करते, पीछे कुछ और बात करते, दूसरा सब्जेक्ट ही नहीं है तेरे पास। तेरा प्रॉब्लम क्या है मालूम है? तेरा ईगो है, मैं बोलता हूं, मैं हूं। अबे मैं का जगह पूरा खाली रहता है, तेरे को मालूम नहीं है? मैं का जगह पूरा खाली रहता है, मैं इस दुनिया में सिकंदर भी आया और चला गया, समझा? मुंबई महाराष्ट्र में अंडरवर्ल्ड चलता है, अंडरवर्ल्ड अभी खत्म हो गया, समझा? अंडरवर्ल्ड खत्म हो गया, तू खाली तेरे आका काका के हिसाब से चल रहा है, समझा? आका काका 25 लाख सुप्रीम कोर्ट के लॉयर को दिया, अभी अभी मैं अभी मुंह से एकदम गंदी गाली निकल रही है, 25 लाख तेरे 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 इसमें आके बोला था कि किसने 25 लाख रुपए का चेक दिया या कैश दिया बोल के? हाँ, अच्छा जब तू ये बोलता है 25 लाख, तेरे पास इतना पैसा कहां से आता रे साला? वहां सुप्रीम कोर्ट में इंटरवेंशन डालता है, उधर डालता है, इधर डालता है, हाँ मालेगांव में लेके गए, अल्हम्दुलिल्लाह। इसका मतलब है तू अपना पर्सनल दुश्मनी निकाल रहा है, लंबा खींच रहा है तू। और मेरे कंप्लेनर भाई जो इसके ऑफिस में बैठ के हां में हां मिलाते हैं, हमको समझ में आता है, तुम्हारी शक्ल को रीड कर सकते हैं हम लोग, तुम्हारे शक्ल पे मालूम पड़ता है, तुम लोग डरे हुए हो उससे, फंस गए उसके पास। इसका नियत ये बताना, हाँ अरे भड़वे, तूने 5 सितंबर को क्या बोला था रे आफिया प्लाजा के सामने खड़ा रह के? हाँ, 180 दिन में सब बिक जाएगा, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, माँ का हक तेरा क्या रे? आज कितना दिन होगा? 180 दिन होगा, दिलाया पैसा तेरे घर, तेरे ऑफिस में आके बैठ के जो बात करते हैं उनको दिलाया पैसा तूने? 3 दिन, 30 दिन, 6 महीना, हाँ 1 साल? हाँ, तू जैसा बोलता है ना, सब MEDS ये वो सब बोलते हैं, आप आ जाएगी। अरे भड़वे लुक्खे नावले, तू जो बोलता है वो कौन सा ये हो गया बताना? कोर्ट में तो कोई भी इंप्लीट कर सकता है, चलते रास्ते पे चलने वाला भी इंप्लीट कर सकता है, इंटरवीन कर सकता है, समझा? लंबा खींचने का मैं तेरे को मिसाल देता हूं, निर्भया का केस देख, 4 बार फांसी टल गई, कानून में बहुत सारे ट्रिक्स है, टैक्टिक्स होते हैं, डिले टैक्टिक्स होते हैं, समझा? तो ये केस में भी ऐसे ही तुम लोग कर रहे, समझा?
वहां निर्भया में फांसी नहीं मिलने के लिए उसका वकील डिले टैक्टिक्स कर रहा है, वही काम तू कर रहा है। क्यों कर रहा है? तेरे ऊपर डिफेमेशन लगे ला, तेरे बाप के ऊपर डिफेमेशन, क्योंकि तू पैदा ही नहीं हुआ तेरे जीन से, तेरे बाप के ऊपर डिफेमेशन लगा हुआ है। हा? तेरे को लगता है कि ये आपा नवरेशिक सरेंडर हो जाए, हमारा मांडवली हो जाए? तुम लोग तो सब सुपारी किलर लोग है, गन रखते हैं, गन का लाइसेंस कैंसिल हो जाता है, तुम लोग साले क्या दूध के धुले हुए हो? मेरा बोलने का मतलब है, हम एक आम इन्वेस्टर हैं, आम आदमी को उंगली करेगा ना बे आफिया वाले, तू तू जाएगा, आम आदमी को उंगली मत कर, आम आदमी को उंगली मत कर, तेरे को समझाता हूं मैं। हर एक आम आदमी अगर आ गया ना तो फिर मॉब लिंचिंग हो जाएगी, कोरोना वायरस से भी फास्ट काम हो जाएगा फिर, समझ में आ रहा है तेरे? तो तेरे को मैं बोल रहा हूं, और दूसरे भाई मातृभूमि वाले भाई, अरे रोज रोज उसका ईट का जवाब पत्थर से क्यों देते हो यार? वो चूतिया साला, उसको लाइक ही नहीं है उसको आंसर देने का, डिले डिसलाइक करो, उसके वीडियो को डाउन नीचे करो यार। अरे कौन सा मदद कर रहा है वो? ना कंप्लेनर का मदद कर रहा है, ना नॉन कंप्लेनर का मदद कर रहा है, उसके जरिए से क्या फायदा हुआ ये बताओ मेरे को, इन्वेस्टर का फायदा हुआ क्या ये बताओ मेरे को, कंप्लेनर भाई मेरे को ये बताओ, एक रुपया मिला क्या तुमको? उसके इसमें जाके बात कर रहे हो? वो बेचारी औरत 17 महीने से अंदर है, उसके हर एक बात से जरा, अबे अबे तेरे को क्या मालूम, तू गन रखने वाला है ना, तेरे को तो मालूम ना लॉ क्या है, कोर्ट क्या है, किधर क्या है, अभी तो सुप्रीम कोर्ट में भी खींचने जा रहा है। अबे कर लो, तू कितना करने या कर ले, ऊपर सबसे ज्यादा पावरफुल एक ऊपर वाला है, समझा? और भाई मातृभूमि वाले भाई, रोज रोज उसका ईट का जवाब पत्थर देने का जरूरत नहीं है, उसको इतना बड़ा हीरो मत बनाओ यार। वो मैं तो नाम भी नहीं ले रहा हूं उसका, मैं अगर मैं नाम लूंगा तो मेरी मेरा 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 अहदा नीचे हो जाता है, मेरा लेवल नीचे आता है उसका नाम लेने से, क्योंकि ऐसे गटर छाप लोगों को हम लोग अपने जेब में रख के घूमते हैं हम लोग, मेरा मुकाबला नहीं कर सकते। अबे बंदर भी अपना पिछोड़ा लाल बोलता है, मेरा मुकाबला नहीं कर सकता, मुकाबला नहीं कर सकता, क्या बात करता है तू? हाँ हम बाकी जितने बैठे सबको अंडर एस्टिमेट कर रहा है तू? हाँ मेरा बॉटम लाइन ये है, खामोश रह जा, बेकार का फालतू अड़ंगा बड़ंगा नवराशिक के बारे में, उसके फैमिली के बारे में, ये सिर्फ पैसे की बात कर। तूने सुप्रीम कोर्ट में डाला है, उधर जाके डांस कर, तू उधर जो कुछ करने का कर, वहां से फैसला ले, ठीक है? और एक कस्टडी बाकी है, ये तो प्रोसीजर है, ये हमको भी मालूम है, जहां जहां एफ आई आर होगा उसको वहां जाना पड़ेगा, तो ये कौन सा बड़ा तीर नहीं है? समझ में आ रहा है? हर कोई अपना लीगल गेम खेल रहा है, अगर सोचेंगे तो तेरे ऊपर एफ आई आर नहीं हो सकता क्या? होएगा एफ आई आर, लेकिन किसी के पास इतना एक्स्ट्रा पैसा नहीं पड़ा हुआ है, किसी के पास ऐसा हरामखोरी का पैसा नहीं पड़ा हुआ है कि तेरे पीछे लगा हुआ है बोल के, वो बाहर आइए सब देख लेना। मेन बोलेंगे तो तेरा ईगो ही प्रॉब्लम है कि भाई मेरा ये 10 खोके का काम मेरे ऊपर लगेला, ये लगेला, वो लगेला प्रॉपर्टी, ये तेरा लालच है। दुनिया में मैं बेटा सुन, दुनिया में ना कोई चीज फ्री नहीं होती है, जो तू कर रहा है ना, मैं फ्री कर रहा हूं, ये है ना तेरे वो जो सीनियर सिटीजनशिप है ना, उनको ही ये घुट्टी पिला। हाँ कभी बोलता है अक्सा ये है, कभी बोलता है वो बॉम्बे के वो ये है, वो है, ऐसा है, वैसा है। अबे क्या जरूरत है तेरे को? तू सिर्फ बात करना, तेरे मेन सब्जेक्ट की बात करना, दुनिया की बात क्यों कर रहा है? तो इन सब के नाम लेंगे तो लाजिम रिफ्लेक्ट रिवर्स एक्शन तेरे घर वालों के ऊपर बोलेंगे। अच्छा लगेगा तेरे को? तेरी बेटी के ऊपर अगर मैं कुछ बोलूंगा तो अच्छा लगेगा? तेरी बीवी के ऊपर बोलेंगे तो अच्छा लगेगा तेरे को? हाँ एवरी एक्शन हैज एन इक्वल एंड ऑपोजिट रिएक्शन। सुन बे नल्ले सुन, और सबको अंडर एस्टिमेट मत कर। तेरे को मैं बहुत बोलता हूं, आज मैं अभी नींद रात को तेरा 10 मिनट का वीडियो देखा, मैं देखते आ रहा हूं, सबर नहीं हुआ मुझे। आज सुबह उठ के कुरान पढ़ने के बाद में मेरे को हुक्म आया ऊपर वाले से कि इसको ठोक। अब तो ये मत सोच मैं भी मुसलमान हूं, तू भी मुसलमान है, और मैं भी खान हूं, अब तू भी खान है। अब तेरे को मालूम है खान का पारा जब चढ़ता है ना तो नीचे से ऊपर तक ठोक देता है बराबर बोल के। तेरे को मैं बोल रहा हूं, मैं तेरे को एकदम कड़वा बात कर रहा हूं। और मेरे भाई हो जितने भी मैं ग्रुप में हूं, और मेरे को कोई फोन करके मत बोलना कि भाई तूने क्यों ऐसा वैसा बात किया, मेरा दिमाग खराब हो गया है, अभी बहुत खराब हो गया। एक तो चल रहा है डेट पे डेट है, कोरोना है, ये है,
172 आदमी लोग तिल तिल मर रहे हैं ये भोसड़ी वाले के वजह से चल रहा है, सब कुछ चल रहा है, उसमें जाके उंगली कर रहा है, उधर जाके हग रहा है, उधर जाके मूत रहा है। हाँ, इन लोग बोलेंगे तो ये जितने न्यूज रिपोर्टर बोलेंगे तो इन लोग दलाल, और तू बोलेगा तो एएम का बेटा, हाँ ओएसी का बेटा है तू, हाँ उसका ही पैदावार, तो तेरे को ये सुनना पड़ेगा जब तू ये सब बोलता है, ये सब बोलता है लोगों के खिलाफ। हाँ, पर ये तेरे को सुनना पड़ेगा, समझ नहीं आ रहा तेरे? हाँ, अब तू मेरा बाल भी उखाड़ नहीं सकता तू, मैं तेरे को बोल रहा हूं, तेरे हैदराबाद में 50 बार आके गया हूं मैं, समझा? उन्हें इनोवा ले लिया बोलता है, उन्हें पेपर चला रहा बोलता है, उन्हें ये चला रहा। अरे मैं बोलता ना, तू अपने असली बाप के औलाद है, अपने असली बाप के औलाद है, प्रूफ ब्लैक एंड व्हाइट प्रूफ बता के ये आदमी लोग ऐसे ऐसे हैं, इन्होंने इतना पैसा लिया, उसने मोतीउर रहमान ने 15 लिया, उसने नमन कुरैशी ने ये कर दिया, लिमरा टाइम्स ने ये कर दिया। हाँ, बीच में तो साउथ पाने का एकदम लाल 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 करता था, भू खा रहा था उसका साउथ पाने का। हाँ, और अभी अभी क्या हो गया, उसके खिलाफ जा रहा है? हाँ, क्यों तेरी मारा क्या पीछे से उसने? हाँ, थोड़ा दिमाग से काम ले, तू भी 50 क्रॉस कर चुका है, तेरे को मेच्योरिटी बोल के कुछ है ही नहीं है, बस तू खाली खुन्नस निकाल रहा है, खाली बोलता है अल्लाह मुझे बचा ले मर्दों से, इससे उसे। अबे तू क्या कर रहा है वो देख, ये मेरा गुस्सा है, मैं बात कर रहा हूं, मेरा दिमाग खराब है इसलिए बात कर रहा हूं, इसके लिए मैं बोल रहा हूं, तेरे को बार बार बोल रहा हूं, मेरे जैसे कितने आम आदमी है, उंगली मत कर, उंगली मत कर, ये रिपोर्टर का बात छोड़ दे, कोई भी आम आदमी, हाथी को है ना सिर्फ एक छोटी सी चिमटी खत्म कर डालती है, हाथी को एक छोटी सी चिमटी खत्म कर डालती है। तू सोचता है पार्लियामेंट में वो जो तेरा वो ओएसी का जो लौंडा है उसने बोल दिया, वो तो प्रूफ है हमारे पास, अभी वो तो प्रूफ है, उसके ऊपर भी ठूकेगा, रुक जा, क्योंकि उसको भी प्रूफ करना पड़ेगा जो उसने बोला ना, उसने जो बोला ना 50,000, उसको भी प्रूफ करना पड़ेगा, रुक जा तू। पहला बात तो वो कल मालेगांव में भी यही बोल रही है, कंप्लेनरों को अभी मैं पैसा दे रही हूं, साला तेरे में, तू साला हिजड़ा है रे साला, औरत के ऊपर जोर दिखाता है साला, हिजड़ा है तू, हिजड़ा औरत के ऊपर दिखाता है जोर। हाँ, 17 महीना एक औरत को, तेरी औरत को रख जेल के अंदर, तेरे को मालूम पड़ेगा, 17 महीने तेरी बेटी को रख जेल के अंदर, मालूम पड़ेगा साला। मुसलमान बोलता है, मुसलमान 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 का कितने लोग रहे, 4-5 लोग को रख के तू उधर कैबिन में, 4x4 के कैबिन में रख के तू बात करता है तू। हाँ, हाँ, वो बेचारे वो भी फंसे हुए सीनियर सिटीजनशिप तेरे बात में आके, अल्हम्दुलिल्लाह बोलता है मालेगांव हो गया, अभी नागपुर हो गया। अबे जहां भी एफआईआर होता है उसको नोएराशेख को जाना ही पड़ेगा, उसको अटेंड करना ही पड़ेगा, वहां पे पीसी होगी, जेसी होगी, कोई भी बाल उखाड़ने वाला नहीं है, ऊपर वाला का एक इशारा काफी है, एक ही इशारा हो जाएगा तो पूरा तख्ता तकदीरी पलट जाएगी बे, समझा ना? हाँ, तो मैं ये बोल रहा हूं, थोड़ा अकलमंदी से काम ले, मुसलमान मुसलमान यहां पे, यार ये जो हिंदू लोग है ना, ये हिंदू लोग नहीं चाहिए, तुम लोग जैसे कुत्ते लोग ही बस हो गए मुसलमानों को बर्बाद करने के लिए। अरे मैं क्या बोल रहा हूं, पैसा अगर वो नहीं देगी तो हम लोग क्या सब सो के, मतलब आग बन करके सो जाएंगे सब लोग, जितने जितने पैसे भरे हुए सब आग भर करके सो जाएंगे, छोड़ देंगे नोएराशेख को, लेकिन हमको 100% नहीं 1000% पर भरोसा है उसकी का इसके ऊपर, उसकी नियत पे, क्योंकि हमको मालूम है भाई उसका पासपोर्ट लॉक है, सब कुछ लॉक है, हर चीज लॉक है, वो कहां जाएगी, वो खाली अल्लाह अगर उसको मार देगा, मौत आ गई, हम कुछ नहीं कर सकते, लेकिन अगर वो जिंदा है जमीन पे है, तू भी रहेगा हम भी रहेंगे, और देख तू वो पैसा देगी और तुम्हारे को नीचे से ऊपर तक लगेगी आग, समझा? ये भी आएगा, वो जितने तेरे 4x4 में बैठते ना, वो आके तेरे को चप्पल से मारेंगे तेरे को। शायद ऑडियो बड़ा हो रहा है भाई, गुस्सा बहुत बहुत गुस्सा भरा हुआ है, मेरे जैसे बहुत भाई लोग हैं, मेरे को कॉल करते हैं, बात करते हैं, हनीफ भाई बात करो बोल के, समझा? और भाई बार बार वो सलमान मिर्जा, इनायत, आईफोन, मातृभूमि, नौमन कुरैशी, लिमरा टाइम, अक्सा, नूरी आपा, सफिया आपा, ये आपा, वो आपा, इनको सबको गाली गलौज करना बंद कर दे, समझा? ये औरतों के ऊपर उंगली मत उठा, बात करना तो मर्दों से बात कर रहे हिजड़े साले, समझा? भाइयों
बहुत गुस्सा था भाई, हर हर कोने में एक टाइगर है और सब जिंदा है। जब अपनी मेहनत किया हुआ के ऊपर अगर आंच आ गई तो वो आफिया प्लाजा वाला होने दो या हीरा गोल्ड होने दो, हमको हमारा मेहनत का पैसा चाहिए बराबर, और हमको लेना आता है। लेकिन जब मामला सुलझ रहा है उस वक्त ये हरामखोरी जो कर रहे हैं लोग, जैसे मैंने अभी बताया ना निर्भया, चार बार फांसी टल गई, फांसी की डेट टल गई, तो ये जो निर्भया का फांसी टलने का काम जो हो रहा है वही काम ये हरामी कर रहा है। ये केस में भी टलान दो, रहने दो, क्योंकि इनका बेसिक क्या था कि हड़पना, प्रॉपर्टी को हड़पना। दूसरा इनके ऊपर डिफॉर्मेशन है, इसके ऊपर, इसके बाप के ऊपर जो उसने जिसने इसको पैदा किया उसके ऊपर सब, ये सब चीज इनको, इनके पास सरेंडर करेंगे तो इनके पास झुक जाएंगे, इनके साथ मांडवली कर देंगे, इनको कुछ कितने खोखे चाहिए वो दे देंगे, मामला खत्म। बाकी इनको ना वो आफिया प्लाजा में बैठने वाले से मतलब है ना हमसे मतलब है। जो बोलना था बोल दिया भाई, पता नहीं ऑडियो बनाऊंगा नहीं बनाऊंगा, अब ये मुझे ढूंढेगा, मुझे जवाब देगा या गोली मारेगा, देख लूंगा मैं। ठीक है, सलाम अलैकुम।